शीर्षक बंटी और शापित जंगल। एक जंगल था, अंधेरा और रहस्यमय। वहां कोई जाने की हिम्मत नहीं करता था, क्योंकि लोग कहते थे कि जंगल में एक शापित पेड़ है जो लोगों को अपनी तरफ खींच लेता है। लेकिन बंटी बंदर को किसी चीज का डर नहीं था। उसका सीधा फंडा था, बंदर किसी से नहीं डरता। एक रात बंटी ने सोचा कि जंगल के अंदर जाकर देखा जाए, क्योंकि उसने सुना था कि वहां आम का एक बड़ा पेड़ है और आम बंटी का फेवरेट था। उस रात चांद भी बादलों के पीछे छिप गया था और हवा अजीब सी डरावनी चल रही थी। बंटी ने अपने दोस्त कालू कौवे से कहा, चल ना जंगल एक्सप्लोर करते हैं, एडवेंचर करने में मजा आता है। कालू डर गया और बोला, बंटी पागल मत बन, वहां शापित पेड़ है। लोग कहते हैं कि उसका साया पड़ते ही सब गायब हो जाते हैं। बंटी हंसते हुए बोला, चल ना, बस कहानियां हैं, डर के आगे एडवेंचर है। शापित पेड़ की सच्चाई। बंटी और कालू जंगल के अंदर चले गए। पहले सब सामान्य लगा, पेड़, पत्ते और हल्की हवा। लेकिन जैसे जैसे वो अंदर गए, माहौल बदलने लगा। पेड़ों के पत्ते अजीब सी आवाज कर रहे थे, क्रक क्रक। कालू ने कहा, बंटी कुछ गड़बड़ लग रही है। बंटी ने मजाक में कहा, अरे हवा है, रिलैक्स। फिर उन्हें आम का पेड़ दिख गया। बंटी खुशी से चिल्लाया, यस, मिल गया आम का पेड़। लेकिन जैसे ही उसने पेड़ के पास जाकर आम तोड़ना चाहा, पेड़ के नीचे से एक परछाई निकली। परछाई का आकार बिल्कुल इंसान जैसा था, लेकिन उसकी आंखें लाल थीं। परछाई ने कहा, यहाँ मत आओ, मैंने इस जंगल को अपने दुख और गुस्से से शापित कर दिया है। तुम्हारे जैसे लोग मेरा सुकून छीन लेते हैं। बंटी एकदम ठिठक गया, उसकी चीख भी गले में अटक गई। बंटी का पछतावा। परछाई ने बंटी को दिखाया कि कैसे लोग जंगल के फलों और संसाधनों का दुरुपयोग करते हैं और जंगल को बर्बाद कर देते हैं। बंटी को समझ आया कि सिर्फ अपने मजे के लिए प्रकृति को नुकसान पहुंचाना गलत है। उसने रोती हुई आवाज में कहा, मुझसे गलती हो गई, मैं वापस जाकर सबको सिखाऊंगा कि जंगल की रक्षा कैसे करें। परछाई 1 मिनट के लिए चुप रही, फिर बोली, अगर तुम अपना वादा तोड़ोगे तो जंगल तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। बंटी और कालू भागते हुए जंगल से बाहर आ गए। बंटी ने अपने दोस्तों और जानवरों के साथ मिलकर जंगल को साफ और सुरक्षित रखना शुरू कर दिया। सीख। प्रकृति के साथ खिलवाड़ मत करो, क्योंकि जब वह बदला लेती है तो किसी को नहीं बख्शती।